हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं भारत में सबसे पहले ट्रेन के बारे में। भारत में सबसे पहले ट्रेन 16 अप्रैल 1853 में चली थी और यह मुंबई टू ठाणे चली थी। इसकी टोटल दूरी 34 किलोमीटर थी तथा इसमें सबसे पहले 400 यात्रियों ने यात्रा की थी। भारत में पहले ट्रेन अंग्रेजों के कारण चली थी और भले ही अंग्रेज़ों ने हमारे ऊपर राज किया हो, लेकिन अंग्रेज़ों के आने से हमारे देश में बहुत सारे फ़ायदे भी हुए हैं। ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।